गाइस मेरा नाम अंशुल कुमार है। आज हम खेलने वाले हैं पॉपी प्ले टाइम चैप्टर 2 का पार्ट 2। मैंने पिछले गेम में एक गेम कंप्लीट कर दिया है। मैं कहीं जा रहा था इसलिए वीडियो नहीं बना पाया, तो चलो अब स्टार्ट करते हैं। इसकी आवाज़ अच्छी Preparing for departure in 3, 2, 1. Whoa, you did fantastic! Who gave you permission to be this smart? Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself. Our next game is Wacko Wuggy. Head downstairs and have fun. अरे यार चल ही नहीं रहा, आता भी तो नहीं है। चला ना, चलो दूसरा गेम खेलते हैं। क्या है ये? नहीं, चलो चलते हैं, चलो। Welcome to Wacko Wuggy. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. A dual palm grab pack will be provided to you for this test. Around you are 18 sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes. If one comes out, hit it with your grab pack. That's all. Good luck. चलो स्टार्ट करते हैं। The toys in this game so they could be pulled back when they got too close to the children. प्लीज Have fun. अच्छा स्टार्ट हो गया। चलो भाई, और मत हो यार, बढ़ती है मेरी इससे। आगे वाली की भाई वाली देश बन Oh, you did it. Mommy is so proud of you. Here, Mommy has another hint for you. हाथ मजा आएगा। Only अच्छा थैंक्स। थैंक्स। one game left to play. ओके Sad. Mommy खुश was हूँ। hoping you'd stay तो here भागने forever. खेल लिया, ऐसा अगली गेम It's में never भाग too सकूं। late to change your mind. होगी यहाँ भी क्या पता वो जिंदा हो, तभी इतने सारे आ रहे हैं।
पिछली बार में 2 बार वीडियो बनी, दोनों वीडियो हटा दी चैनल की, दोबारा हटा दी। यार ये गेम खराब आ रहा है। आ गया मेरा फ्रेंड। अरे यार ये फिर आ गया, यहाँ पे भी करना पड़ेगा ये सब। 10 करोड़ सारे यहाँ पे। मत आई, बहुत दिमाग खराब है। पहले यह गेम दिया गया था पहले से। चलो गाइस तीसरा गेम खेलते हैं। Jeez, have you played these before? You're so good. Seems like you're ready for the final game, statues. Okay. Follow mommy down the stairs one last time. नहीं करना। I hope you had a fun day at the game station. See you next time. अरे
बंद नहीं हो सकता। ये नीला पीला बिल्ला भागो जल्दी, तो पीछे पड़ जाएगा यार। यहाँ से जाना। अरे यार बदल। अरे यार ये हो नहीं रहा यार, तो दोबारा कर दो ट्राई। ये यहाँ यहाँ चलो नाइस, खुल गया वो। यहाँ पे दिमाग खाने Welcome to Statues. वो आएगा। This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. बहुत फिजिकल The rules are simple. The lights will turn off. You can move through the obstacle course at this time. चल जा भाई। However, when the lights turn on, you can look around but cannot move. नाइस नाइस। You may move again once the lights turn back off. The lovable PJ Pugapillar will follow you. इतने पैर If PJ reaches you, your test is over. मेरे को दो पैर हैं, एक हाथ- That's all. एक हाथ, दो Good luck. नॉर्मल हो गया मेरा। गुड लक, थैंक यू। इससे मरने के बाद तो गुड लक ही होगा भाई। वैसे मत देख यार, डर लग रहा है, मत देख। It was always so sad to see the kids go. ओके They called me They called me mommy mommy, because बाद I में was चल the closest thing तू they ever और मम्मी had मुझसे to. मारती But they come for games हूँ, निकल है and never come back. एंड नेवर कम They है। left mommy to They die left mommy to die. alone. नहीं नहीं नहीं, मैं नहीं छोड़ूंगा। Mommy didn't deserve that. ओके But you ओके worked मैंने हाँ मैंने here. तो काम करा है, So मैंने if काम करा है anyone मतलब। deserves to die alone, अच्छा it's you. बाहर में जा तू सीधे से।
कीड़ा आ गया। वो रहा। कीड़े मत आ प्लीज, डर लग रहा है। मत आ प्लीज, फट रही है मेरी। तो आ रहा है। मत आ। अरे यार, एंड टाइम पर पागलपंती कर दी मैंने। दे आर फेट्स वर्स देन दैट। अच्छा मैं फट गई देख के। आ गया जीप चटोरा। छोटोरा नाम रखो सच, चटोरा। क्या नाम है वैसे इसका? पता नहीं, हग्गू चोरा है। आ गया कीड़ा। सॉरी जल्दी कर दी। धीरे आना था तुझे कीड़े। कीड़े थोड़ा धीरे आ, डर लग रहा है। कीड़े बाहर में जा। फट रही है मेरी, मत मत प्लीज। मत आना। तो आ रहा है। तो यार आ रहा है क्या वो कीड़ा? भी आ रहा है। बच गया। Where did you go? Game is over. The game is over, you won, है? Come back and Come back, Mommy mommy will will give give you you the a code. code. Pinky promise. पिंकी प्रॉमिस नहीं चाहिए। पिंकी प्रॉमिस ये जवान जो होते थे ना पहले, वो दे देते पिंकी प्रॉमिस। Mommy knows मेरी the फटती है, game मैं नहीं is देता। really hard, but Mommy is just deciding you won. हंस रही है, मेरी फट रही है, हंस रही। वाह टीचर। अरे यार वाह। अरे यार चलो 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 चलो। तो कोई पता नहीं है। बस चल गया, चल गया। ओके चल गया। चलो ऊपर।
होल्स कहाँ हैं? ये सही है। इधर आना है। तो मिल गया मुझे। रेडी हो गई। ये तो कितना मस्त दिमाग है मेरे में। ओके गेम स्टेशन वहाँ पे भी देख सकता था मैं। लगता नहीं होगा ना, मैंने एक और चीज बंद कर रखी है। अच्छा। यार ये बहुत बेकार चीज है यार। वेंट वेंट करो वेंट वेंट। चलो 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 आ गया। चलो कहीं कहीं कहीं। अरे यार फिर गिर गया। चलो स्टार्ट कर दो यार, फिर बन गया। चलो जल्दी जल्दी स्टार्ट करो। आ गया वापस। अरे यार फिर मर गया। क्या हो रहा है ये? हम दिखाता हूँ ना, प्रो मोड दिखा। ही इज लूज। अच्छा मैं लूज हूँ? कुछ भी। दिस इज एन इमरजेंसी। अरे मैं करना क्या चाह रहा हूँ, मुझे ये तो बताओ मेरा गोल क्या है? ऐसा क्या कर दिया मुझे? है दिमाग खराब। अच्छा मुझे लगा मम्मी के पास भेज दिया, मम्मी से बात करेंगे। जल्दी करो। दिमाग में अरे नहीं वो फ्लैशलाइट। I asked you to play fair, and you cheated! I hate cheaters! We're going to play one last game! गेम अच्छा It's called Hide and Seek! मुझे लगती है गेम में 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3 3, 2 1 3 2 के बाद तो उसका ही नहीं था। रोने लग गई तो 3 2 के बाद। क्या बताओ पीछे से आ रही हो? हैं क्या हो ही सकता है, क्या बता सकता सही है। अगर मुझे देखने की मिलती है ना, और क्या मिला मुझे? ऐसे नहीं खुलेगा कि
हाँ रेड ब्लू ग्रीन रेड ब्लू नहीं ब्लू मत ठीक है। धप्पा नहीं है। चलो तो यहाँ पे थी वो पिछली बार। ठीक है मिल गया जो भी पार्ट है वैसे भी खुल जाता है उसकी गंदी बात ही। चली गई क्या? चली गई चलो। अब वो वहाँ खंबे के पास आ सकती है, यहीं से दबा के देखता हूँ। अच्छी बनती है मेरी इससे। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।